देखो, चाइना आजकल हजारों नहीं बल्कि लाखों की गिनती में ड्रोन और आरसी एयरप्लेन बना रहा है। दरअसल ये जो आप देख रहे हो ये कोई साधारण टॉय नहीं बल्कि चीन में बनने वाला आरसी एयरप्लेन है, जिसे बिल्कुल असली जहाज की तरह डिजाइन किया जाता है। सबसे पहले इसकी हल्की लेकिन मजबूत बॉडी असेंबल की जाती है, फिर इसके अंदर हाई स्पीड मोटर, कंट्रोल वायरिंग, बैटरी और पूरा रिमोट कंट्रोल सिस्टम फिट किया जाता है। इसके नीचे लगाए जाते हैं छोटे छोटे पहिए ताकि ये रनवे पर बिल्कुल असली प्लेन की तरह टेक ऑफ और लैंडिंग कर सके। लेकिन असली कमाल यहाँ खत्म नहीं होता। हर एक एयरप्लेन को उड़ाने से पहले लाइन में खड़ा करके टेस्ट किया जाता है। मोटर की स्पीड, स्टीयरिंग, बैलेंस और सिग्नल रिस्पांस सब कुछ चेक होता है, और जब सब कुछ परफेक्ट हो जाता है तब इसे रिमोट कंट्रोल से रनवे पर चलाकर फ्लाइट के लिए रेडी किया जाता है। यही वजह है कि चीन आज दुनिया का सबसे बड़ा आरसी और ड्रोन मैन्युफैक्चरिंग हब बन चुका है।